गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आप अगर मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और साइड में बेल आइकन रहता है उसे दबाइए ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहे। आज मैं इस वक्त UGI राउरकेला के पास हूँ, तो यहाँ पे हम लोग एरोड्रम फील्ड चलेंगे। तो चलिए। ये है एरोड्रम रोड।